तो मैं नाम जानूँगा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम मुफ्ती मोहम्मद कासिम रज़ा नईमी। जी, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं आज मैं आप? ठाकुर द्वारा से तशरीफ़ लाया हूँ। यहाँ पर मैं मस्जिद में इमाम हूँ। तो ये आपको कैसे पता चला ये हकीम जी के बारे में, डॉक्टर साहब के बारे में? पता चला, लोगों ने बताया, क्योंकि आदमी जो है पहचान से ही जाना जाता है। डॉक्टर साहब की, हकीम साहब की पहचान अच्छी है। तो क्या माशाअल्लाह। समस्या है आपको? समस्या थोड़ा पेट की परेशानी है। तो ये कब से हो रही है आपको ये? करीब हफ्ता भर से है। क्या कहना चाहेंगे आप जैसे नए कि अब मैं कहना ये चाहूँगा, डॉक्टर साहब के पास, हकीम साहब के पास आए हैं हम दवाई लेने के लिए, भरोसा है हम पर। तो अब इंशाअल्लाह जब दवाई लेकर जाएंगे उसके बाद बताएंगे हकीम जी की दवाई ने फ़ायदा किया या नहीं किया। अभी तो फ़िलहाल हम पहली बार आए हैं हकीम साहब की दवाई लेने के लिए, लेकिन ये है कि उम्मीद है इंशाअल्लाह, जैसा नाम सुना हकीम साहब का वैसी दवाइयाँ भी मतलब रखते हैं और दवाइयाँ देंगे ऐसा। क्या कहना चाहेंगे और लोगों से भी? हाँ, लोगों से कहना चाहूँगा कि हकीम साहब को एक बार सेवा का मौका दें, एक बार अवश्य ज़रूर आएँ, ताकि पता चले कि हाँ वाकई में हकीम साहब कुछ करना चाहते हैं पब्लिक के साथ में। पब्लिक का दर्द समझकर बहुत अच्छे से मतलब इलाज करते हैं, अपना समझकर पब्लिक को डील करते हैं। बहुत अच्छी बात है डॉक्टर साहब की, हकीम साहब की। परवेज़ की मुरादाबाद के वैसे तो आते ही हैं आपके पास पेशेंट, और इसके अलावा और कहाँ-कहाँ के आपके पास आते हैं, कहाँ-कहाँ के पेशेंट देखते हैं आप? पेशेंट तो मेरे राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, इधर बिहार तक से पेशेंट आगे दवाई गई है मेरी। लेकिन जो पेशेंट नहीं आ सकते और मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वो मुझसे ऑनलाइन कांटेक्ट करें, वीडियो कॉल पर अपना परामर्श लें और मैं ऑनलाइन उनकी ऐसे लोगों के लिए मेडिसिन भेज देता हूँ। ये ऑनलाइन का आपने जो बताया है किस टाइम पहुँचेगा दवाई को लेकर बात करेंगे? 3-4 दिन में मेडिसिन पहुँच जाएगी हमारी, और 10 दिन की दवाई हमारी पूरा पैकेज है। जो मरीज को ये ऐसा महसूस हो जाए कितना फ़ायदा हुआ, तो 10 दिन का पैकेज हमारा करीब 1500 रुपये का, ज़्यादा महंगी दवाई नहीं है हमारी। क्या कॉन्टैक्ट है आपका नंबर फिर भी? 90586 74 612। एक बार फिर दोबारा। हिंदी में बता देता हूँ, 90 586 74 612। क्या कहना चाहेंगे आप अपने पेशेंट से? जैसे दूर दूर लोगों को जाना पड़ता था, अब जयंतीपुर के खास नज़दीक एक दवाखाना खुल गया है, क्या कहना चाहेंगे और समस्या को लेकर आप? एक बार सेवा का मौका दें। बस एक बार खिदमत का मौका दीजिए। आप खिदमत के लिए मैं मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट बैठता हूँ, उसके साथ साथ रामपुर दौरा ही बैठता हूँ 4 घंटे के लिए।